ये बीपीएल का फीटल डॉपलर मॉडल बीपीएल FD 9714 फीटल डॉपलर है, जो बच्चे के हार्ट बीट यानी फीटल के हार्ट रेट चेक करने के लिए यूज कर सकते हैं। ये फीटल का हार्ट रेट हम 60 वीक ऑफ गेस्टेशन से यूज करें। जो बच्चे का 16 वीक हो जाएगा प्रेगनेंसी का, उस बच्चे का हार्ट रेट हम इससे चेक कर सकते हैं। रिचार्जेबल, ये रिचार्जेबल बैटरी के साथ आते हैं, यानी बैटरी इसका रिचार्ज करके हम दोबारा यूज कर सकते हैं। 2.5 मेगाहर्ट्ज इंटरचेंजेबल अल्ट्रासाउंड प्रोब, यानी ये प्रोब जो है वो 2.5 मेगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी का रहता है। साथ में एक दूसरे मॉडल से, यानी सेम मॉडल के दूसरे मशीन से हम इसका प्रोब चेंज कर सकते हैं। कलर LCD डिस्प्ले आता है बेटर व्यू के लिए। डिस्प्ले जो है वो कलर LCD है और बिल्ट इन लाउड स्पीकर, यानी लाउड स्पीकर इसमें अंदर से बिल्ट इन रहता है, यानी लाउड स्पीकर के साथ आता है। जैसे आप खोलेंगे मशीन, देखेंगे ये हमारा यूजर मैनुअल है। यूजर मैनुअल में कैसे क्या यूज करना है वो सारा डिटेल्स इसमें दिया रहता है। कौन से किस चीज़ के मार्किंग का क्या यूज है तो सारा चीज़ में दिया है। ये देखेंगे ये अपना मेन यूनिट है, 9714 का मेन यूनिट है ये स्पीकर से अपना, और ये स्विच है जो हम यूज करेंगे। इसमें यहाँ देखेंगे यहाँ रिचार्जेबल बैटरी लगा हुआ है। ये अपना प्रोब है, इस प्रोब को हम यहाँ पे इंसर्ट करेंगे। इस तरीके से इंसर्ट करने के बाद हम प्रोब को यूज कर सकते हैं। प्रोब को प्रॉपर सही तरीके से इंसर्ट करेंगे ताकि अंदर का पिन टूटे नहीं। इसको सही तरीके से इस तरीके से इंसर्ट कर देंगे। उसको इंसर्ट करने के बाद हम देख सकते हैं जो हमारा ये एडाप्टर है, ये पावर एडाप्टर है जिससे हम इसके बैटरी को चार्ज करेंगे। ये पावर एडाप्टर हमारा पैक करके है। साथ में ये इसका USB चार्जर है, यानी USB केबल है जिसके थ्रू हम इसको चार्ज करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं USB चार्जर लगाने का ऑप्शन है और ये ईयरफोन लगाने का ऑप्शन है। यानी मान लीजिए आप स्पीकर पे नहीं सुन के ईयरफोन पे सुनना चाहते हैं तो उस तरीके में आप यहाँ ईयरफोन लगा के 3.5 mm जैक का ईयरफोन लगा के आप इसको सुन सकते हैं। ये हमारा प्रोब चला गया है अंदर। मशीन ऑन करने के लिए हम मशीन ऑन करने के लिए देखेंगे यहाँ पे पावर स्विच है। इस पावर स्विच को जैसे ही प्रेस करेंगे हमारा मशीन ऑन हो जाएगा। देखेंगे ये हमारा मशीन ऑन हो गया है। ये देखेंगे ये हमारा स्पीकर का है, आवाज़ कम ज़्यादा करने का है। जब डाउन बटन प्रेस करेंगे तो साउंड कम हो जाएगा, जब अप बटन प्रेस करेंगे तो साउंड ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ देख रहे हैं यहाँ बैटरी इंडिकेट कर रहा है, जो हमारा बैटरी कितना चार्ज है, और ये स्पीकर का वॉल्यूम इंडिकेट करता है, कम ज़्यादा करते हैं उसका। ये हमारा प्रोब है, इस पर जैसे हम हल्का हल्का प्रेस करेंगे, जैसे कि बच्चों को हार्ट पे प्रेस करते हैं, देखेंगे हमारा यहाँ रीडिंग आने लगेगा। ये न्यूमेरिकल रीडिंग है 140 138, ये बच्चे का हार्ट रेट बताता है। ये FH यानी फीटल हार्ट रेट बताता है। यहाँ देखेंगे सेम उसका ग्राफ प्लॉट होता रहेगा। इसका मिनिमम 100 से लेकर 200 के बीच में ये ग्राफ रेट होगा, यानी ब्रेथ पर मिनट का ये ग्राफ प्लॉट होता रहेगा। जैसे ही मोड चेंज करेंगे हमारा देखेंगे ये ग्राफ जो है वो इस तरीके से आएगा, सिंगल ग्राफ और रीडिंग के साथ आने लगेगा, लार्ज न्यूमेरिक डिस्प्ले के साथ ये आने लगेगा। तो जैसे ही M1 प्रेस करेंगे वापस हम पुराने मोड पे आ जाएंगे। ये दो मोड में ये यूज होता है, M1 और M2। M1 में ग्राफ बड़ा प्लॉट होता है और छोटे छोटे अक्षर में यहाँ हार्ट रेट लिखा रहता है। M2 जैसे ही प्रेस करेंगे हमारा हार्ट रेट बड़ा बड़ा लिख के आने लगेगा और सिंगल लाइन ग्राफ शो होने लगेगा। देख सकते हैं कितना सेंसिटिव प्रोब है, हल्का सा टच करते हैं हमारा रीडिंग आना शुरू हो जाता है। ये हाई सेंसिटिव प्रोब रहता है ताकि एक्यूरेसी ज़्यादा आए। इस तरीके से आप अपने फीटल का हार्ट रेट चेक कर सकें। जनरली ये डॉक्टर्स भी यूज कर सकते हैं पेशेंट पे, या जनरली अपने घर में भी जो प्रेग्नेंट वुमेन है वो अपने बच्चे के हार्ट रेट चेक करने के लिए यूज कर सकते हैं। थैंक यू।